वीडियो आपके लेके आई हूँ वो मैंने कम्प्लीटली नी जॉइंट प्रॉब्लम से बनाया है। होता क्या है, जब आप 40, 50, 60s में रन कर रहे होते हैं और आपके नी जॉइंट में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप घबरा से जाते हो, और जब आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर भी उसे कोरिलेट करते हैं आपके शरीर में आने वाले डीजेनरेटिव चेंजेस से। पर मेरा अपना ऐसा मानना है कि ज़रूरी नहीं है कि ये प्रॉब्लम सारी डीजेनरेटिव चेंजेस की वजह से ही आ रही हो। देयर कुड बी मेनी रीज़न बिहाइंड इट। तो हमें क्या करना चाहिए, इसका कोई लॉन्ग टर्म सोल्यूशन ढूंढना चाहिए rather than डिपेंडिंग ऑन सम टेकिंग मेडिसिन पिल्स लाइक पेन किलर्स, कैल्शियम सप्लीमेंट्स एक्सेट्रा। हमें इसका कोई परमानेंट लॉन्ग टर्म सोल्यूशन ढूंढ लेना चाहिए जल्दी से जल्दी, बिकॉज नी प्रॉब्लम्स का अगर सोल्यूशन ना निकाला जाए तो अल्टीमेटली उनकी लास्ट स्टेजेस में आपके सर्जरी ही करानी पड़ती है। तो आज मैं आपके लिए कुछ टेक्निक्स और एक्सरसाइजेस लेके आई हूँ जिनको रेगुलरली करने से आप अपने नी जॉइंट में रोम को वापस ला सकते हैं। रोम मींस रेंज ऑफ मोशन। तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि पेटिला के ऊपर जो ये एरिया होता है उसको हम सुप्रापेटिला पाउच कहते हैं। सुप्रापेटिला पाउच में जब किसी तरह की डर्ट या जनरली कहीं कोई गंदगी कलेक्ट हो जाती है तो उसको क्लीन नेचुरली हम कुछ एक्सरसाइजेस से कैसे क्लीन कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। उसके लिए आप एक ऐसी बॉल ले लीजिए, चाहे टेनिस बॉल हो या योगा मेडिसिन बॉल हो, और उसको आप अपनी एग्जैक्टली पेटिला के जस्ट ऊपर सुप्रापेटिला पाउच की जगह पर रखिए और उसको एग्जैक्टली वहाँ पे लोकेट करके अपनी बॉडी का वेट देते हुए आप उस पर लेट जाइए, और ऐसे लेट करके आप अपने पैर को ऐसे मूव कराइए, पूरे एरिया में इसको मूव कराइए, और लेग्स आपके आउटवर्ड जाएंगे, इनवर्ड जाएंगे, स्ट्रेट जाएंगे, और बॉल आपकी उस पूरे एरिया में मूव करती रहेगी। आप इस प्लेस पे रख के अपने फुट को कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं लाइक दिस दबाकर, एंड देन रिलैक्स। आप ये 2 से 5 मिनट्स तक कर सकते हैं। मेक श्योर कि आपके पैर पूरी तरह से पूरे एरिया को, पूरे सुप्रापेटिला पाउच को कवर करेंगे। सेकेंडली, आप इस बॉल की ही हेल्प से अपने लेग के पीछे आपके एक प्लेस होती है इन बिटवीन योर हाई काफ एंड हैमस्ट्रिंग मसल्स। तो अगर हम उसकी बात करें तो ये हाई काफ या गैस्ट्रोक मसल या हैमस्ट्रिंग मसल्स के बीच में इस बॉल को प्लेस करना है और अपने पैर को ऐसे रख लेना है सामने, और उसके बाद अपने फुट को ऐसे ऐसे रोटेट करना है, ऐसे रोटेट करना है, राइट। और आप अपने लेग को भी ऐसे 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 रोटेट करेंगे। इससे गैपिंग अच्छी हो पाएगी आपके नी के जॉइंट्स में। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी फ्लेक्शन गैपिंग को नेचुरली आप एक सिंपली किसी टॉवल की हेल्प से कैसे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए आप टॉवल को लीजिए, उसको ऐसे रोल कर लीजिए और उसको अपने नी के बीच में ऐसे लगा दीजिए, एंड देन उसको ऐसे टाइटली अपनी ओर नी को ऐसे खींच लीजिए। इससे यहाँ पे जो आपका कैप्सूल है, नी कैप्सूल्स होते हैं, वहाँ पे आपकी गैपिंग बढ़ती है और आपकी पेटिला में गैपिंग नेचुरली इंक्रीज होती है, और किसी तरह की क्रिकिंग, क्रैकिंग, क्रंचिंग साउंड, पेन, रगड़ या स्वेलिंग, इस तरह की प्रॉब्लम्स जो हैं वो आराम से क्योर हो पाती है। इसको आप होल्ड करिए इस पोजीशन पे और अपनी बॉडी को हल्का हल्का ऐसे मूव करिए। और अगर आपकी फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है तो आप अपने उसी जॉइंट पे इस तरह से उसको रखे हुए नी जॉइंट के पीछे बैक पोजीशन पे रखकर ऐसे बैठ जाइए, एंड देन मूव योर बॉडी लाइक दिस। अगर ये आपके लिए डिफिकल्ट है, आपके लिए कठिन हो रहा है इस पोजीशन पे करने पे, पेन हो रहा है, तो आप पहली वाली पोजीशन पे ही करिए। इसको भी आप आराम से 2 मिनट से 5 मिनट्स तक कर सकते हैं। इनिशियली 1 मिनट से स्टार्ट कीजिए, देन 2 मिनट्स, देन 5 मिनट्स, इस तरह से आप इंक्रीज करते जाइए। अब मैं आपको जो बताऊंगी वो मुल्गिन टेक्निक के नाम से वर्ल्ड फेमस टेक्निक है। उस टेक्निक को करने से भी आपका टिबिया से पेटिला में जो अलाइनमेंट है वो बहुत परफेक्ट होता है। उसके लिए क्या करना होता है, उसके लिए आप इस पोजीशन पे देखिए, ये पैर आप अपना स्ट्रेट रखिए आगे, और अपनी टिबिया बोन या शिन बोन को ऐसे पकड़ेंगे। ऐसे पकड़ करके उसको आप इंटरनली ऐसे रोटेट करेंगे, घुमाएंगे। आप होल्ड करेंगे इसको 10 काउंट तक या 5 काउंट तक भी कर सकते हैं इनिशियली, एंड देन रिलैक्स। ये आप
10 टाइम्स रिपीट कर सकते हैं। अगर ऐसे करने में आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप ऐसे समझिए कि इसको ग्रिप करिए टाइटली, एंड देन आपकी जो टिबिया बोन है, शिन बोन है जस्ट बिलो योर नी, उसको इंटरनली ऐसे रोटेट करिए एंड यू डू इट 10 टाइम्स, राइट। इसके अलावा इन टेक्निक्स के अलावा आपकी क्वाड्स की स्ट्रेंथनिंग बहुत ज़रूरी है। आपकी क्वाड्स की स्ट्रेंथनिंग से आपके नी जॉइंट में प्रॉब्लम्स को जल्दी से जल्दी छुटकारा मिलता है या बहुत हद तक कम किया जा सकता है। तो उसके लिए आप ऐसी कोई बॉटल ले लीजिए, टॉवल रोल ले सकते हैं, आप चादर का रोल भी ले सकते हैं, उसको जस्ट प्लेस इट बिलो योर नी, आप ऐसे रख लीजिए, अपने हाथ पीछे स्ट्रेट कर लीजिए, बैक स्ट्रेट होनी चाहिए, कोई आर्च नहीं फॉर्म होना चाहिए, एंड देन रेज योर लेग्स लाइक दिस। फुट आपके फ्लेक्स रहेंगे और आपकी क्वाड्स, व्हेन यू विल रेज योर लेग्स, फ्लेक्स करेंगे तो आपके क्वाड्स आपकी बॉडी की तरफ, आपकी स्टमक की तरफ आएंगे। होल्ड दिस पोजीशन फॉर 5 काउंट एंड देन रिलैक्स। रिपीट इट फॉर 10 टाइम्स। अब दोनों पैरों को आप स्ट्रेट कर लीजिए, दोनों फीट आपके फ्लेक्स पोजीशन पे आएंगे, एंड देन आप उसको फिर से अपनी बॉडी की तरफ क्वाड्स को पुश करेंगे, क्वाड्स इधर की आएंगे, एंड देन रिलैक्स। रिपीट इट फॉर 10 टाइम्स। जब आप करेंगे तो आपकी हील ऑटोमेटिकली फ्लोर से थोड़ी सी ऊपर उठेगी, एंड रिलैक्स। ये भी आप 10 टाइम्स कर सकते हैं आराम से। आई होप यू पीपल आर गोइंग टू डू दीज एक्सरसाइजेस। ये एक्सरसाइजेस करने से आपको बहुत बहुत रिलैक्स फील होगा और आपके नीज में रेंज ऑफ मोशन बहुत इजीली वापस आएगा। और आई वुड रिक्वेस्ट to share this video with those who are suffering from knee joint problem and knee joint pain। किसी भी तरह का creaking, cracking sound, crunching sound आ रही है, पेन हो रहा है या uneasiness हो रही है, ये वीडियो उनके knee joint की प्रॉब्लम्स में बहुत इमीडिएट रिलीफ दिलाएगा। और आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे भी फॉलो कर सकते हैं। और आई वुड रिक्वेस्ट to do these exercises and strengthen your knee joint। You people do take care of yourself, your health and fitness।